वेलकम टू माय टू फैमिली शहनाज कुकिंग चैनल पे। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ सिंपल सी 5 मिनट में बनने वाली आलू पोहे की रेसिपी, जो बहुत टेस्टी बनती है गैस और ब्रेकफास्ट में झटपट से बन भी जाती है। तो इस रेसिपी को देखने के लिए और बनाने के लिए मेरे चैनल पे बने रहें और पूरा रेसिपी को वॉच जरूर करके जाएं, और नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे बॉयल आलू को मैं इस तरीके से चॉप कर ली हूँ और 2 कड़ी पत्ते ली हूँ मैं डंठल के साथ, और 2 मीडियम साइज के प्याज, 3 से 4 हरी मिर्च और धनिया पत्ती, सभी को मैं अच्छे से चॉप करके रख ली हूँ। यहाँ पे हम पोहे ले लेंगे। तो यहाँ पे मैं 3 कप के हिसाब से पोहे ले रही हूँ और वजन से ये 1.5 पाव के हिसाब से है। तो इसको अभी हम नहीं धोएंगे पोहे को, पहले हम मसाले को तैयार कर लेंगे प्याज वगैरह को, उसके बाद हम पोहे धोएंगे। और यहाँ पे हम कच्ची वाली मूंगफली के दाने ले लेंगे, तो इसे भी हम 3 से 4 चम्मच के हिसाब से ले लेंगे। उसके बाद ऑयल हम अच्छे से ले लेंगे 4 चम्मच के हिसाब से। तो इसमें जाएगी आधा चम्मच सरसों। जब अच्छे से गर्म हो जाएगी तो आप चाहे तो रिफाइंड ऑयल ले लें या फिर सरसों, कोई सा भी ऑयल ले सकते हैं। और यहाँ मैं 1/4 के हिसाब से मैं ले रही हूँ धनिया खड़ी वाली। आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन इसको जब आप डालेंगे ना तो मुंह में आती है तो बहुत अच्छा फ्लेवर आती है गैस, तो आप डाल सकते हैं या फिर स्किप भी कर सकते हैं। तो मैं ज़रूर डालती हूँ। उसके बाद जब अच्छे से चटकने लगेगी तब हम इसमें मूंगफली ऐड करके लो फ्लेम पे हम इसको अच्छे से भून लेंगे, जिससे कि अंदर तक पकनी चाहिए मूंगफली। उसके बाद हम यहाँ पे प्याज ऐड कर देंगे और इसे भी हम कलर चेंज होने तक भून लेंगे। और इसी के साथ हम कड़ी पत्ते को भी ऐड कर देंगे। अगर पहले आप इसमें मिक्स करेंगे ना तो वो ज़्यादा जल्दी से जल जाती है कड़ी पत्ता, इसलिए प्याज के साथ ही आप ऐड करें। साथ साथ में प्याज के ही ये भी भून जाती है कड़ी पत्ता। उसके बाद यहाँ पे हम इसको थोड़ी देर के लिए भून लेंगे। और यहाँ पे देखिए मैं हरी मिर्च को ऐड कर दी हूँ, थोड़ा स्किप हो गई थी वीडियो, तो यहाँ पे हम हरी मिर्च को ऐड कर देंगे और 1 मिनट के लिए अच्छे से मीडियम फ्लेम पे भुनाई कर लेंगे, जिससे कि मिर्च थोड़ा पक जाएगी। और प्याज भी हम बस देखिए इतना ही कलर चेंज करेंगे, इससे ज़्यादा नहीं। अगर प्याज का ज़्यादा कलर चेंज हो गई ना तो फिर कड़वापन आ जाती है प्याज में, इसलिए आप ज़्यादा कलर चेंज ना करें, बस हल्का सा बादामी कलर आती है ना उतना तक करें। उसके बाद हम इसमें बॉयल आलू को ऐड कर देंगे। आप चाहें तो कच्चे आलू को भी बिल्कुल बारीक बारीक चॉप करके ऐड कर सकते हैं, लेकिन उसको थोड़ा आपको पकाना पड़ेगा और टाइम लगती है थोड़ा गलने में, इसलिए बॉयल करके आप ऐड करें। झटपट से बन जाती है, बस 5 मिनट लगती है गैस, उससे ज़्यादा नहीं। तो हम आलू को ऐड करने के बाद 1 से 2 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे अच्छे से भून लेंगे। हल्का हल्का से कलर चेंज हो जाएगी ना आलू की, तब हम इसमें हल्दी वगैरह ऐड करेंगे। गैस मेरा गला थोड़ा सा खराब है, तो इसलिए शायद आपको आवाज़ मेरी अच्छे से नहीं जा रही होगी, उसके लिए सॉरी गैस। उसके बाद हम यहाँ पे हल्दी, मिर्च और स्वाद अनुसार नमक ऐड कर लेंगे और थोड़ी देर के लिए हम इसको भुनाई कर लेंगे। और उसके बाद देखिए यहाँ पे भून चुकी है। तो अब हम यहाँ पे पोहे को तुरंत पानी में ऐड करेंगे, मतलब पानी इसमें हम मिक्स करेंगे। उसके बाद तुरंत इसको हम छान लेंगे, ये नहीं कि हाथों से हमें मलनी है। अगर आप ज़्यादा हाथों से मल देंगे या ज़्यादा देर तक आप पानी में डीप रखेंगे ना तो फिर ये सॉफ्ट ज़्यादा हो जाएगी, इसलिए हमें इसको ज़्यादा नहीं धुलना है। बस पानी में आप इसको डीप करें और बस उसको निकाल दीजिए पानी से, और तुरंत आप उसके पानी गिरने तक रख दीजिए पोहे को। तो अच्छे से एकदम खिले खिले पोहे हमारे बनकर तैयार होते हैं गैस। तो यहाँ पे देख सकते हैं कितने अच्छे से मिक्स हो रही है और बिल्कुल आपको पोहे गीले गीले नहीं दिख रही होगी या फिर ज़्यादा मतलब ड्राई भी नहीं। तो लास्ट में इसमें हम ऐड करेंगे धनिया पत्ती और इन सभी को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद यहाँ देखिए कितने अच्छे इसके कलर आए हैं, मैं भी आपको दिखाऊंगी। और नमक वगैरह आप एक बार टेस्ट कर लीजिएगा, अगर आपको ठीक लग रही है तो आप मत डालिएगा, अगर आपको कम लग रही है तो थोड़ा बहुत आप डाल लीजिएगा, लेकिन परफेक्ट है। मैं आधा चम्मच डाली थी, उतना ही आप डालिएगा। और हाँ, मैं फ्लेम यहाँ पे ऑफ कर दी हूँ गैस। आप पोहे जब डालिएगा ना तो उसके बाद आप तुरंत फ्लेम को ऑफ कर दीजिए, क्योंकि अगर आप फ्लेम चालू करके आप पोहे को भुनाई करेंगे ना तो पोहे फिर हार्ड हो जाएगी, इसलिए आप फ्लेम को ऑफ कर दीजिए। यहाँ पे देखिए गर्मा गर्म हमारी पोहे बनकर तैयार है। तो आज मैं ब्रेकफास्ट में इसी को बनाई थी और सिंपल सी रेसिपी है गैस, और पेट भी अच्छे से इसको खाने से भर जाती है, प्रोटीन भी है। बच्चे लोग को आप लंच बॉक्स में भी इसे बनाकर दे सकते हैं और बड़े को भी और छोटे सभी को पसंद आएंगे घर में। तो कैसा लगा आपको मेरा ये पोहे की सिंपल सी रेसिपी, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और अगर आपको पसंद आई है मेरी रेसिपी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर जरूर करिए और बेल आइकन जरूर दबाएं, जिससे मेरी रेसिपी की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले जाएगी। और देख सकते हैं कितने खिले खिले
पोहे बनकर तैयार है गाइस। तो आप भी इसी तरीके से बनाएं और एंजॉय करें। मैं फिर से मिलती हूँ इसी तरीके से अच्छी और टेस्टी सिंपल रेसिपी लेकर।